డ్ వ్యాక్సిన్ వేసుకుంటే గుండు కూడా వస్తారని అడుగుతున్నానండి అయితే ఈ డిస్కషన్ ఎందుకు వచ్చింది అండి యుకే లో జేమీ స్కాట్ అనే ఒక అక్కడికండి కోవిషీల్డ్ వ్యాక్సిన్ వేసుకున్న తర్వాత బ్రెయిన్ లో రక్తం కడిగట్టేసిందండి దాన్ని బ్రెయిన్ స్ట్రోక్ పెరాలసిస్ అంటారండి సో ఆయన

कोर्ट में कहा है कि कोविशील्ड वैक्सीन से कुछ रेयर साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे खून के थक्के जमना प्लेटलेट्स डाउन होना वगैरह वगैरह ऐसा सामान्यता नहीं होता बल्कि ऐसा रेयर कंडीशन में होता है बहुत रेयर मामलों में होता है और यह हम सबको पता है कि एलोपैथी की हर दवाई का कोई न कोई साइड इफेक्ट होता है आप छोटी सी छोटी दवाई का नाम बताइए मैं आपको सबके कुछ न कुछ रेयर साइड इफेक्ट बता सकता हूँ पेरासीटामोल से लेकर पेन रिलीफ तक की दवाओं के साइड इफेक्ट होते हैं कोविशील्ड वैक्सीन के मामले में भी कंपनी ने यही कहा है की कुछ दुर्लभ मामलों में इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं और आमजन को चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ऐसा प्रत्येक एलोपैथिक दवा का व्यवहार होता है और ऐसा नहीं है साइड इफेक्ट्स आज ही बताया गया है बल्कि भारत में ये वैक्सीन बनाने वाली कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट ने अपनी वेबसाइट पर 2021 में ही ये बता दिया था कि ऐसा हो सकता है और इस वैक्सीन के बारे में डब्ल्यू का कहना है कि यह बिल्कुल सेफ है और यह विपरीत प्रभाव के जो केस आए हैं वो बहुत ही रेयर हैं और डॉक्टरों का भी यही कहना है कि इन साइड इफेक्ट्स को ट्रीट किया जा सकता है और कोविशील्ड की वजह से जो फायदा हुआ है वो बहुत बड़ा है करोड़ों लोगों की जान बची है मैं ये नहीं कहता की कोई गंभीर साइड इफेक्ट हो तो उसे नजरअंदाज किया जाए या फिर उस पर बात न हो बात बस इतनी सी है कि सनसनीखेज हेडलाइंस लगाकर पैनिक की स्थिति नहीं बनानी चाहिए वैक्सीन के साइड इफेक्ट से अधिक हानिकारक ये पैनिक की स्थिति है जिसको निर्मित किया जा रहा है और वैसे भी कोविड काल में तमाम वैक्सीन आपातकालीन स्थिति में बनी थी तब मृत्यु हम सब के सामने प्रत्यक्ष खड़ी थी तब सरकारों और वैज्ञानिकों पर बचाव के लिए वैक्सीन बनाने का भारी दबाव था आज चूंकि हम सब मृत्यु काल से उबर आए हैं सब ठीक हो गया है तो उस दौर में जो कथित चूके हुई उस पर हम हमलावर हैं बेशक हो किंतु देशकाल परिस्थिति और संदर्भ भी ज्ञात होना चाहिए जब बाबा रामदेव एलोपैथिक समकक्ष आयुर्वेदिक चिकित्सा का विकल्प सुझाते हैं तो यही लोग उन पर हमलावर होते हैं यही काटने को दौड़ते हैं किंतु अब एलोपैथिक दवा के स्वाभाविक साइड इफेक्ट से ही आहत हो रहे हैं हर एक चीज के रेयर साइड इफेक्ट होते हैं अब तक के शोध और जानकारी के मुताबिक कोविशील्ड के साइड इफेक्ट भी वैसे ही है सोशल मीडिया पर जो माहौल बनाया जा रहा है लोगों के स्वास्थ्य से अधिक यह राजनीति డబ్ల్యూహెచ్ ప్రపంచ ఆరోగ్య సంస్థ డేటా ప్రకారం అండి ఈ రక్తం అండి రెండు లక్షల యాభై వేల మందిలో ఒకరికి జరగచ్చు అయితే దీని గురించి మీరు కంగారు పడాల్సిన అవసరం లేదండి నేను ఎందుకంటానంటే ఈ సైడ్ ఎఫెక్ట్ ఈ రక్తం గడ్డగడతాం అనేది మీరు వ్యాక్సిన్ వేయించుకున్న తర్వాత మూడు నెలల లోపే వచ్చేస్తుంది మూడు నెలలు దాటిన తర్వాత సైడ్ ఎఫెక్ట్ రాదండి సో మీరు ఎప్పుడో ఇరవై ఇరవై ఓట్ల వ్యాక్సిన్ వేయించుకుంటే మీకు కనుక అలాంటి సైడ్ ఎఫెక్ట్ ఏమైనా రావాల్సి వస్తే మీకు వ్యాక్సిన్ వేయించుకున్న మూడు నెలల లోపే వచ్చేస్తుంది సో ఆ సైడ్ ఎఫెక్ట్ ఇప్పుడు రెండు వేల ఇరవై నాలుగు ఇప్పుడు రాదండి సో దేర్ ఫోర్ మీకు ఇప్పుడు ప్రస్తుతం అయితే కంగారు పడాల్సిన అవసరం లేదు